बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हर्बलिस्ट मोहम्मद फयाज आपकी खिदमत में हाजिर है। जो लोग खुश खांसी या बलगमी खांसी में मुब्तला हैं उनके लिए ये बेहतरीन वीडियो है। वीडियो को लाजमी लास्ट तक वॉच करें ताकि पूरी बात की समझ आ सके, पूरे नुस्खे की समझ आ सके। ऐसे हजरात जो रात को खांस खांस के बुरा हाल हो जाता है, चाहे वो खुश खांसी है, चाहे वो बलगम की वजह से है, थूक में बलगम आता है, सीने में की जकड़न है, बलगम जमी हुई है या खुश खांसी है, इंशाअल्लाह ये नुस्खा इस्तेमाल कर लें। सिर्फ ये 21 रोज़ इस्तेमाल कर लें। आजकल सर्दियों का मौसम है तो इंशाअल्लाह खांसी चाहे वो किसी भी किस्म की है, अल्लाह के फजल से वो ठीक हो जाएगी। आपने करना क्या है, घरेलू चटनी बताता हूँ, वो चटनी बना के आप रख लें। वो चटनी के इस्तेमाल से इंशाल्लाह बहुत अफा। चटनी के दो अज्जा हैं, दोनों अज्जा को नोट फरमा लें। आपने तकरीबन 100 ग्राम किशमिश लेनी है, उनको अच्छी तरह कूट लेना है, मतलब कि खल में डाल के, जो घर में खल होता है, ठीक है, जिसमें अक्सर लोग चटनी वगैरह बनाते हैं, वो कूट लें और उसमें 100 ग्राम ही चीनी डाल दें। 100 ग्राम किशमिश, 100 ग्राम चीनी, उनको बारीक यानी कि वो कमाम कर लें। उसका पानी वगैरह थोड़ा सा डाल लें तो वो एक चटनी टाइप बन जाएगी। उसको महफूज कर लें। महफूज करके रात को जब आप सो रहे हैं तो ये 20 ग्राम आपने लेनी है और सो जाना है। रात को इंशाल्लाह खांसी नहीं होगी, न दिन को खांसी होगी। ये आप कम से कम 21 रोज़ नुस्खा इस्तेमाल करें। अल्लाह के फजल से हर किस्म की खांसी के लिए ये बहुत बेहतरीन नुस्खा है। इस नुस्खे को लाजमी ट्राई करें। आपके किसी ख़ानदान में किसी बुज़ुर्ग के साथ ये मसला है, किसी प्यारे के साथ मसला है, उनके साथ ज़रूर शेयर करें, दोस्तों को भी बताएं। और जो ये नुस्खा बना के इस्तेमाल कर ले वो अपना फ़ीडबैक लाजमी इसी कमेंट्स में दें ताकि दूसरे लोगों को पता चल सके कि इस नुस्खे की कितनी अफादियत है। तो मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।